হাওড়া বাঁকুড়া এলাকায় ৩৫ বছর বয়সী যুবক মোহাম্মদ ইরফানকে ঘিরে ছড়িয়েছিল চরম উৎকণ্ঠা বাজাজ থ্রি হুইলার চালক ইরফান নীল রঙের গাড়িতে মাল লোড করে তিরিশ তারিখ বৃহস্পতিবার হাওড়া বাঁকুড়া থেকে পূর্ব বর্ধমানের যোগ্রাম গোপালপুরে অবস্থিত কৃষ্ণা কালার্স ফ্যাক্টরিতে ডেলিভারি করতে যান। ডেলিভারি শেষে রাত প্রায় সাতটা পঁয়তাল্লিশ মিনিটে তিনি হাওড়া বাঁকুড়ার জন্য রওনা দেন এরপর থেকে তার আর খোঁজ পাওয়া যাচ্ছিল না উদ্বিগ্ন পরিবার সেই রাতে ডোমচুর থানায় একটি মিসিং কমপ্লেন দায়ের করে কেটে যায় ছত্রিশ ঘন্টা তবু কোনো সন্ধান না মেলায় আতঙ্ক আরও বাড়ে এই অবস্থায় পরিবারের আবেদনে এগিয়ে আসেন সেভ হিউম্যান রাইটস কাউন্সিলের প্রেসিডেন্ট এস এ আনসারি মহাশয় নাগাদ একটি অ্যাক্সিডেন্ট ঘটে দিয়ে তিনি ফোন করেন ডানকুনি থানায় থানা থেকে জানা যায় দুর্ঘটনাগ্রস্ত ড্রাইভারকে শ্রীরামপুর হাসপাতালে ভর্তি করানো হয়েছে এরপর এস এ আনসারি মহাশয় তার টিম নিয়ে দ্রুত ছুটে যান হাসপাতালে সেখানে গিয়ে নিশ্চিত করা হয় মোহাম্মদ ইরফান জীবিত এবং চিকিৎসাধীন এই খবর শোনার পর পরিবারের মাঝে স্বস্তির নিঃশ্বাস ফেলে তারা ধন্যবাদ জানান সেভ হিউম্যান রাইটস কাউন্সিলের সমস্ত টিম সহ প্রেসিডেন্ট এস এ আনসারি মহাশয়কে। আমাদের ভাই এমডির ফান ইরফান বাঁকড়া মে रहते हैं तीन चक्का गाड़ी चलाते हैं वो जुमरात के दिन माल लेके गए जोगराम गए फैक्ट्री का नाम था कृष्णा কালার্স वहाँ से माल दे करके डिलीवरी करके आ रहे थे तो कौन सा जगह वर्धमान वर्धमान जौक्राम और वहाँ कृष्णा कलर्स फैक्ट्री का नाम था वहाँ से डिलीवरी दे के आ रहे थे लापता हो गए हम लोग बहुत फ़ोन उन किए रात में और फोन स्विच ऑफ बता रहा था तो फिर आए हम लोग फिर जुमा के दिन डुमजूर थाना में रिपोर्ट कराने गए तो छत्तीस घंटा के बाद भी कोई रिपोर्ट नहीं मिला हम लोगों को तो फिर हम लोग एंड डाइड सर को और वहाँ का टीम को बोले तो लोग भी आए सब वहाँ का टीम भी था हम लोग का घर का भी लोग था सब लोग था सब खोजने गए उसको तो डांकुनी में पता चला कि एक एक्सीडेंट हुआ है जुमरात की रात में एक एक्सीडेंट हुआ है तो ह्यूमन सर ने थाना में फ़ोन किए तो पता चला कि हाँ एक्सीडेंट हुआ है पेशेंट से रामपुर हॉस्पिटल में एडमिट है तो सब लोग गए वहाँ तो देखें तो हमारा ही पेशेंट था एम डी इरफान भाई और पेशेंट था और फिर उन्हें देखा तो थोड़ा जान में जान आया और जुमरात की रात को एक्सीडेंट हुआ था तो देखें बहुत ज़्यादा चोट लगा था सर में टाँका लगा हुआ था हाथ भी टूट गया था बहुत ज़्यादा ही हालत ख़राब था तो फिर ट्रीटमेंट चल रहा था और हम लोग ह्यूमन सर को धन्यवाद करते हैं उन्होंने बहुत ज़्यादा हेल्प किया हम लोगों का तब भी आज हम एम बी इरफान भाई से मिल सके हैं वो मिल गए हैं धन्यवाद